लिटरली ग्रीन, पर्पल और सब तरह के कलर दिख रहे हैं मुझे तो। व्हाट्स अप गाइस, आज डे 3 है और फिलहाल मैं निकलने वाला हूँ फी फी आइलैंड के लिए। जैसे कि मैंने बोला था, मुझे 400 बात में यहाँ से फी फी आइलैंड के लिए चार्जेस पड़े हैं। 400 बात इज़ इक्वल टू अराउंड 850 समथिंग इंडियन रुपीज़। तो यहाँ से प्लान कैसा है कि जो हॉस्टल है मेरा, वहाँ से मैं कैब में जाऊँगा जहाँ एक डॉकयार्ड पे, जहाँ से मुझे फी फी आइलैंड के लिए फेरी लेना पड़ेगा। फी फी आइलैंड जाने के लिए कोई और रास्ता नहीं है, आपको फेरी ही लेना पड़ेगा और उसका फेरी का चार्जेस है 350 बात एंड प्लस मुझे 50 बात में यहाँ से वो लोग वहाँ पे ड्रॉप करने वाले हैं डॉकयार्ड तक। सो गाइस, टाइम हो चुका है निकलने में, बाय कर लेते हैं। बाय बाय गाइस, आई एम इन क्रैबी। इसको मैं क्रैबी में मिलने वाला हूँ। सो डगलस भाई को भी पे कर लेते हैं। हे डग, सी यू अराउंड। Yo, yo, yo. Yo, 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 what's up? Like this. So yeah, we gonna meet again. Let's collab again someday. Definitely. Yeah. I mean, legit. Oh. Even bye bye, bro. Nice to meet you. Yeah, same here. Safe travels. You too. Bye bye. Bye guys. और मैं फ़िलहाल रिसेप्शन पे रुका हुआ हूँ और मेरी राइड जो है वो आती रहेगी और मेरा जो ये कैमरा का मेमोरी कार्ड है ऑलमोस्ट फुल होने वाला है। पता नहीं 64 GB कैसे फुल हो गया इतनी जल्दी। तो मुझे ट्रांसफ़र करना है। वहाँ पे आप देख सकते हो लैपटॉप्स है, लैपटॉप नहीं डेस्कटॉप है, लेकिन मैं नहीं कर सकता बिकॉज 15 मिनट ही है, तो बीच में ही छोड़ के जाने का कुछ मतलब नहीं। देखता हूँ फी फी में मुझे कुछ मिला तो, या फिर मेरे बैकअप के लिए 16 GB का कार्ड भी रखा है मेरे पास। और ये लेट्स सी क्या होता है। ठीक है गाइस, मुझे अभी कैब मिल गई है और मैं जा रहा हूँ फी फी फुकेट के बाहर की ओर। ये है मेरी कैब। फोकस नहीं ठीक से हो रहा है और थोड़ी सी बारिश स्टार्ट हो गई है। शिट। हे गाइस, सो फिलहाल मैं हूँ रसाडा हार्बर में। आप देख सकते हो मेरे पीछे, वहाँ पे लिखा है रसाडा हार्बर और यहाँ से मुझे फेरी मिलने वाली है फी फी के लिए। 15 मिनट्स में फेरी छूटने वाली है, तो लेट्स गो, देखते हैं कैसा है ये हार्बर। और बाहर से तो दिखने में अच्छा लग रहा है बिकॉज थोड़ा स्नीक पीक आ गया था मुझे। लेट्स गो इनसाइड और देखते हैं। बहुत टैन हो गया वो। सो गाइस, मुझे मिल चुका है मेरा बोर्डिंग पास। ये कुछ बोर्डिंग पास है मेरा अभी, और फिलहाल मैं जा रहा हूँ फी फी आइलैंड। आप देख सकते हैं वो बोट है मेरी। जी हाँ, लाइक एक छोटा हार्बर टाइप बना दिया है ये लोग ने, और लाइक मिनी एयरपोर्ट आप बोल सकते हो। बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे। लाइक ऐसा अगर मुंबई में वगैरह रहता, इंडिया में रहता तो मज़ा आ जाता बिकॉज एकदम सिस्टमेटिक वे में है और बहुत अच्छा लग रहा है। मैं आपको मिलता हूँ अंदर, बोट के अंदर। फ़िलहाल मैं चेक इन कर लेता हूँ, थोड़े प्रोसेस है यहाँ पे जो कर लेता हूँ, फिर आपको मिलता हूँ अंदर। देख रहे हो,
टाइम है तो हम लोग यहाँ पे ऐसे ही चिल मार रहे हैं। मेरे साथ कुछ फ्रेंड्स हैं मेरे, मतलब अभी ऐसे ही बात करते हुए मिल गए मुझे। और अभी तो फ़िलहाल तो बहुत अमेजिंग है, देखो लिटरली लाइक बहुत अच्छी फीलिंग आ रही है यहाँ पे। तो ऐसा लग रहा है भाई वर्थ फॉर मनी है ये टूर। गाइस बहुत स्मूथ राइड जा रही है फ़िलहाल तो। और अभी देखते हैं लिटरली ग्रीन, पर्पल और सब तरह के कलर दिख रहे हैं मुझे तो यहाँ पे पानी में। बिकॉज अमेजिंग, यहाँ पे तो आना ही चाहिए आप लोगों को। ये बोट राइड जो है फुकेट टू फी फी आपको करनी चाहिए। सॉरी मेरा आवाज़ आ रहा है कि नहीं पता नहीं, लेकिन यह पहुंचने वाले हैं गाइस। और थोड़ी देर में आई गेस आधे घंटे में हम लोग फी फी आइलैंड पहुंच जाएंगे। और आपको मैं बताते रहूँगा, फी फी आइलैंड के लिए आने के लिए मुझे 2 घंटा लगा है। और लाइक अभी ऑलमोस्ट 1.5 घंटा हुआ है, हाफ एन आवर अभी भी बाकी है। वो आप देख सकते हो, वो है फी फी आइलैंड। जी हाँ, वहीं पे है फी फी आइलैंड। आई होप आपको आवाज़ आ रही है, आई होप आपको आवाज़ आ रही है मेरी, बिकॉज मेरे पास वो माइक नहीं है, एक्सटर्नल माइक तो है नहीं कि हम नॉइज़ कैंसिलेशन कर पाए। सो या आप देख सकते हो बहुत खूबसूरत नज़ारा है। यू गाइस शुड कम हियर।
हमारी बोट। और आप कैसे हो? ओह नाइस, सीधे जाते हैं। खूबसूरत नज़ारा है। तो गाइस पानी में उतरने के लिए मैं तो तरस रहा हूँ अभी। I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies.